Hello dear students, my name is Lucky Ahuja and I'm your EBS teacher. So students, we have started learning our chapter 7, Magnificence of Trees. And today in our part 3, we are going to learn about conservation of forest resources, ancient culture of Rajasthan. So in our state Rajasthan, there is a culture of conserving the forest and it is an ancient culture. So how it is practiced, let's see. Bhavar and Yogiraj went to a fair. On the next day in their class, they were discussing about the fair. Now, Bhava said, I enjoyed a lot when I visited the fair of our local folk god. I saw a very huge grassland and oran near the courtyard. So, Bhava and Yogiraj, so both were friends and they went to a fair. And on the next day in their classroom, they were discussing some things about that fair. So Bhava started saying that I enjoyed a lot when I went to the fair, when I visited the fair of our local deity or our local god. So I saw very huge grassland and oran near the courtyard. So this was told by Bhava. So bachcho, yahan hum aaj ek naya bhag shuru kar rahe hain ki hamare Rajasthan mein ped paudhon ka, jangalon ka sarakshan bahut prachin kaal se ho raha hai. तो यहाँ हम क्या बात कर रहे हैं कि भंवर और योगिराज दोनों मेला देखने गए थे, दोनों मिलके एक अच्छी सी जगह मेला देखने गए और अगले दिन जब वो कक्षा में आए तो उन्होंने मेलों के बारे में ही बातचीत करना शुरू कर दी. तो भंवर ने सबसे पहले क्या कहा, भंवर ने ये कहा कि मैंने तो बहुत मज़ा लिया, बहुत आनंद आया मुझे उस मेले में और वहाँ उस मेले में जो कि हमारे जो देवता हैं उनके लिए लगाया जाता है, तो उस मेले में मैंने क्या देखा कि वहाँ बड़ा घास का मैदान और औरान है और ये घास का मैदान और औरान देख के भी मुझे बहुत ही अच्छा लगा. देन योगिराज सेड, व्हाट इज अ ग्रासलैंड एंड औरान. सो योगिराज सरप्राइजिंगली आस्क्ड दैट व्हाट इज दिस ग्रासलैंड एंड औरान. देन भंवर सेड, आई हैड सीन अ लॉट ऑफ ट्रीज, श्रब्स एंड अनकल्टिवेटेड लैंड. बाय ऑब्जर्विंग द ट्रीज एंड श्रब्स I can understand that they are not cut with an axe here. So Yogiraj asked a question to Bhavar that what is a grassland and auran. Then Bhavar started telling some other things. He said that I had seen a lot of trees, shrubs and uncultivated land, and by observing the trees and shrubs I can conclude this thing, I can tell this thing that they are not cut with an axe here. तो बच्चों आप देख रहे हैं कि योगिराज पूछने लगा कि ये grassland और औरान क्या होते हैं जिनके बारे में भंवर ने कहा कि मैंने वहाँ बड़ा grassland देखा, वहाँ औरान देखा. तो योगिराज surprisingly पूछने लगा कि ये grassland और औरान क्या होते हैं. तो भंवर कुछ और बातें बता रहा था. भंवर ये कह रहा था कि मैंने बहुत सारे ऐसे पेड़ देखे, ऐसी झाड़ियाँ देखी और बहुत सारी ज़मीन देखी जहाँ पर कोई भी खेती नहीं की जा रही थी. सो उन सबको, उन पेड़ों को, उन झाड़ियों को देखने पर मुझे ये पता चल रहा था कि उन पर कभी भी कुल्हाड़ी नहीं चलाई जाती है, यानी उन वृक्षों को, उन झाड़ियों को कभी भी काटा नहीं गया है. Then Yogiraj said, how do you know so much about all these things? So Yogiraj asked Bhava that how do you know all these things? Then Bhava said, the people in my village do not cut the wood from such type of land. To know more, we should ask our teacher. Then Yogiraj said, sir, please tell us about the grasslands and orans. So students, Yogiraj asked Bhavar that how do you know all these things about grasslands and orans. Then Bhavar told that the people in my village are actually so that they do not cut the trees in such kind of land which is named as grassland and auran. And to know more, so I don't know very much things about these, so we can ask our teacher about these grassland and aurans. And then Yogiraj asked the teacher that sir, can you please tell us some things about grasslands and aurans. So bachcho, Yogiraj ne Bhavar se pucha ki tum itni sari cheeze kaise jante ho ki bhai ped paudhon par kulhadi nahi lagi hai, unko dekh ke ye pehchan jana ya koi auran bhi
की भूमि होती है, ये चीज़ को पहचान जाना। तो भंवर ने कहा कि मेरा जो गांव है वहाँ पर मैंने ये चीज़ देखी है कि इस प्रकार की जो ज़मीन होती है जिसे ओरान कहा जाता है, वहाँ पर से पेड़ पौधों को नहीं काटा जाता, और उसी आधार पर मैं ये बात कह रहा था। मुझे भी बहुत ज़्यादा इनके बारे में नहीं पता है। तब भंवर ने कहा कि क्यों ना हम अपने टीचर से पूछ लें, हमें अध्यापक जी से इस बारे में चर्चा करनी चाहिए। और तब योगीराज ने कहा कि सर आप प्लीज़ हमें ओरान और ग्रासलैंड के बारे में कुछ बता सकते हैं। Then teacher said, dear students, the community awareness in Rajasthan to save the environment is age old. The land area near the villages is conserved by naming it after any regional god, goddesses, saint or a great person, and this land is known as an Oran. So teacher explained few things about Oran. So teacher said that dear students, the community awareness in our state Rajasthan is actually an age old practice, and the land area near the villages is conserved by giving a name after a regional god or goddess or saint or any other famous person or any other great person, and then this land is named as Oran. तो बच्चों अध्यापक जी ने बताया उन बच्चों को, भंवर को, योगीराज को और अन्य बच्चों को बताया कि हमारे राजस्थान में, हमारे राज्य में ये एक बहुत पुरानी परंपरा है कि हमारे यहाँ पर भूमि का संरक्षण किया जाता है, वातावरण का संरक्षण किया जाता है, और गाँव के पास में एक ऐसा भूमि का टुकड़ा अवश्य होता है जिसे भगवान के नाम पर, देवता या देवी के नाम पर, किसी संत के नाम पर या किसी महान पुरुष आदि के नाम पर रख दिया जाता है, और उस भूमि को ही क्या कहा जाता है, ओरान कहा जाता है। Now Yogiraj said, sir, do the villagers not cut the wood from this land? So Yogiraj then asked, is it so that villagers do not cut trees or from this particular kind of land? Then teacher said, yes, the villagers do not cut the wood from here. The main reason for the conservation of grazing land, grassland and orans is that the local people have a feeling of respect towards the environmental awareness. So Yogiraj said that is it true that people do not cut trees from that particular land area? Then teacher said that yes, it is true, people do not cut trees from that particular area, and the main reason for the conservation of these grazing land, grassland and orans is that the people have a feeling of respect and they are actually aware, so there is environmental awareness in our people. So Yogiraj ne kaha ki क्या इन भूमि पर, ये जो ओरान भूमि है, इन भूमि पर जो पेड़ पौधे होते हैं उन्हें नहीं काटा जाता है? तब टीचर ने कहा, अध्यापक जी ने कहा कि हाँ योगीराज, बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसी भूमि पर से कभी भी लकड़ी नहीं काटी जाती है, और हमारे यहाँ पर ये जो चारागाह होते हैं या जो हम कहें कि घास के बड़े स्थल होते हैं या जो ओरान भूमि होती है, उनको संरक्षित करने के पीछे मुख्य कारण यही है कि हमारे यहाँ के जो लोग हैं उनमें एक आदर होता है, उनमें वातावरण के प्रति एक जागरूकता होती है, और वो इस बात को समझते हैं कि कुछ ऐसे जंगल, कुछ ऐसी पेड़ पौधे अवश्य होने चाहिए जो संरक्षित रह सके, जो सुरक्षित रह सके। Then Yogiraj said, sir, the villagers also discuss about the laws made by the government for these types of lands. So Yogiraj again said one thing, that villagers also discuss about the laws which are made by the government to save these types of land. So Yogiraj ne kaha ki sir, क्या ऐसा है कि जो गांव के लोग हैं, मैंने सुना है कि वो आपस में चर्चा करते हैं कि जो सरकार है उसने भी कुछ कानून बनाए हुए हैं इस प्रकार की भूमि को लेकर के? देन टीचर सेड, यस योगीराज, यू आर एब्सोल्युटली राइट, राजस्थान गवर्नमेंट हैज़ मेड लॉज फॉर द कंजर्वेशन ऑफ ग्रासलैंड्स, ग्रेजिंग लैंड्स एंड ओरान्स, एंड ड्यू टू द रिस्पेक्ट ऑफ लोकल पीपल towards environmental awareness and the need for the conservation of environment. So
अध्यापक ने ये बताया कि हाँ योगीराज बिल्कुल सही कह रहे हैं आप कि जो गांव के लोग हैं उन्हें ये पता है कि राज्य सरकार ने कुछ कानून बनाए हुए हैं, कुछ नियम बनाए हुए हैं इस प्रकार की भूमि के लिए। तो ये जो सारी भूमि है, ग्रासलैंड है या फिर ग्रेजिंग लैंड है या औरान है, तो औरान या जिसे गोचर भूमि भी कहा जाता है या कोई विशेष घास के बड़े स्थल वाली भूमि है, उन सभी के लिए कुछ नियम बनाए जाते हैं ताकि जो लोग हैं वो भी एक एनवायरमेंट अवेयरनेस दिखा सके, उनमें एक वातावरण के प्रति जो जागरूकता है वो उत्पन्न हो सके, और साथ के साथ जो वातावरण को संरक्षित रखने का एक महत्वपूर्ण कारण है वो इन कानूनों या नियमों के साथ जुड़ा हुआ है। Then Yogira said, sir, due to the laws made by the government and the concern of the local people towards environment conservation, the grazing lands, grasslands and orans are conserved in the rural area. Similarly, in Rajasthan, the forest in different regions are conserved through various customs and traditions. So Yogiraj ne phir और कुछ बातें कही। क्या कहा उन्होंने कि कई सारे जो नियम हमारे यहाँ सरकार द्वारा बनाए गए हैं, जो कानून बनाए गए हैं, और उसके अलावा जो लोकल लोग हैं, जो आम लोग हैं, उनमें जो जागृति है वातावरण को लेकर के, उनमें जो समझ है वातावरण को लेकर के, और इसी कारण से जो ये भूमि है, जो गोचर भूमि है, जो औरान की भूमि है, वो सभी अच्छे तरीके से हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में संरक्षित है। और इसी प्रकार से राजस्थान के अलग अलग क्षेत्र में जंगलों को भी सुरक्षित किया गया है, और कई सारे ऐसे नियम भी हैं उसके लिए, और कई सारी ऐसी प्रथाएँ भी हैं जो हमारे जंगलों को भी संरक्षित रखती हैं। सो ऑन द ओकेजन ऑफ न्यू ईयर और योर बर्थडे और एनी अदर स्पेशल डे विच यू कंसीडर इम्पॉर्टेंट, प्लांट वन ट्री एंड मेक अ रिजोल्यूशन टू रेज इट, टेक केयर ऑफ इट प्रॉपरली। इन दिस वे वी ऑल टुगेदर कैन सेव एंड कंजर्व ट्रीज। सो डियर स्टूडेंट्स, दिस इज समथिंग यू हैव टू लर्न फ्रॉम दिस चैप्टर, फ्रॉम दिस द थिंग्स वी हैव डिस्कस्ड इन दिस चैप्टर, दैट इन आर स्टेट राजस्थान दिस इज एज ओल्ड प्रैक्टिस, दैट द प्लांट्स एंड फॉरेस्ट आर बींग कंजर्व, दे आर बींग कंजर्व थ्रू डिफरेंट काइंड ऑफ प्रैक्टिस। सो हेयर इज वन ऑफ सच प्रैक्टिस विच यू कैन and do actually what you can do, that on the occasion of new year or your birthday or any other important day which you consider that this day is important in my life, you have to simply plant a tree and make a resolution to raise this, then take care of it properly. So to raise that plant you have to take care of that plant properly, and in this way we all together can save and conserve the trees. So bachcho yahan is part mein jo kuch humne discuss kiya, jo humne चर्चा की, हमारे राजस्थान के जो लोग हैं वो कितने जागरूक हैं, कितने समझदार हैं, वो समझते हैं कि जिन भूमियों से पेड़ पौधों को नहीं काटा जाना चाहिए वहाँ से हम उन्हें नहीं काटते हैं, उसके अलावा जंगलों की, पेड़ पौधों की, वृक्षों की अलग अलग तरीके से सुरक्षा की जाती है। तो आप क्या कर सकते हैं कि आपके जन्मदिन या कोई त्यौहार या कोई भी महत्वपूर्ण दिन जिसे आप अपने लिए महत्वपूर्ण समझते हो, अपने परिवार के लिए महत्वपूर्ण समझते हो, उस दिन आपको पौधा लगाना चाहिए। तो प्रत्येक वर्ष वो दिन आएगा और प्रत्येक वर्ष आपको एक पौधा लगाना चाहिए और उस पौधे को बड़ा करने का प्रयास करना चाहिए, और इसके लिए उसका आपको बहुत ध्यान रखना होता है, समय समय पर उसे पानी, खाद आदि देना होता है। और यदि हम ऐसा करने लगते हैं, यदि हम सब ऐसा करने लगते हैं, तो निश्चित ही हम हमारे पेड़ पौधों को बहुत अच्छे से संरक्षित रख पाएंगे और हमारी तरफ से हम एक योगदान दे पाएंगे। हम बलिदान तो नहीं दे रहे हैं जैसा खेजड़ली गांव के लोगों ने दिया था, लेकिन हम वातावरण के संरक्षण में अपना योगदान तो दे सकते हैं। सो थ्रू दिस मेजर वी कैन एक्चुअली कॉन्ट्रीब्यूट इन द कंजर्वेशन ऑफ ट्रीज एंड एनवायरमेंट। सो दिस इज ऑल फॉर टूडेज पार्ट एंड वी विल बी कंटिन्यूइंग दिस चैप्टर इन आर नेक्स्ट पार्ट। टिल देन थैंक यू फॉर वॉचिंग।